الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين صدق الله العلي العظيم محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و صلات کے بعد قرآن کریم کی ایک آیت برکت حاصل کرنے کے لیے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اسلامی نئے سال کا پہلا جمعہ ہے, 1445 ہجری. اللہ تعالیٰ اس سال کو اہل ایمان کے لیے مبارک فرمائے, زمینی آسمانی بلاؤں آفتوں سے, ہر شر سے محفوظ فرمائے اور ہمیں اس میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ مہینہ محرم الحرام کا شروع ہوا ہے. اس کی پہلی تاریخ کو امیر المومنین خلیفۃ المسلمین امام المتقین خلیفہ دوم حضرت سیدنا عمر بن خطاب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم شہادت منایا جاتا ہے. سلسلہ عالیہ سہروردیہ کے سرخیل حضرت سیدنا شیخ شہاب الدین عمر سہروردی, ان کا یوم وصال بھی 1 محرم کو منایا جاتا ہے.
دو محرم حضرت سیدنا معروف کرخی، چار محرم حضرت سیدنا امام حسن بصری رضی اللہ تعالی عنہما کا یوم مبارک منایا جاتا ہے۔ اہل سنت کے مشہور بزرگ مولانا سید شاہ تراب الحق صاحب کا 4 تاریخ کو اور 5 تاریخ کو شیخ الاسلام والمسلمین سلطان الزاہدین حضرت سیدنا بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم وصال منایا جاتا ہے۔ 9 محرم کو بر عظیم کے روحانی تاجدار پاکستان کے اصلی بادشاہ حضرت سیدنا علی بن عثمان حجویری المعروف حضرت داتا گنج بخش رضی اللہ تعالی عنہ 9 محرم ان کا یوم وصال، ان کا عرس 40ویں کے مطابق 18-19 صفر کو منایا جاتا ہے۔ 10 محرم یوم عاشورہ سید الشہداء نواسۂ رسول حضرت سیدنا فخر کونین امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم مبارک، شہداء کربلا کا دن۔ 18 یا 20 محرم ان کے شہزادے حضرت سیدنا امام زین العابدین کا یوم مبارک۔ 14 محرم اعلی حضرت کے فرزند مفتی اعظم حضرت مولانا مصطفیٰ رضا نوری رحمۃ اللہ علیہ کا۔ 18 محرم عاشق رسول حضرت مولانا نور الدین عبد الرحمن جامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ 27 محرم سلسلہ عالیہ چشتیہ اشرفیہ کے حضرت مخدوم سید جہانگیر اشرف سمنانی۔ 28 صحابی رسول حضرت انس بن مالک۔ 29 حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی۔ اور 30 حضرت حاجی وارث علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہم کے ایام منائے جاتے ہیں۔ اسلامی نئے سال کا آغاز دعاؤں سے کرتے ہیں۔ یہ عشرہ 10 دن خاص طور پر صدقہ و خیرات نیکی کر کے بزرگوں کو ایصال ثواب کرتے ہیں اور یہ ایام عبادت میں گزارتے ہیں۔ ماہ محرم حرمت والے مہینوں میں سے یہ مہینہ ہے جو 4 مہینے سال بھر میں حرمت والے، ان میں یہ بھی شامل، 1 رجب، پھر ذیقعدہ، ذی الحج اور محرم۔ محرم کے معنی ہی عزت والے کے ہیں۔ عاشورہ، یہ اس کے مراد 10واں دن مشہور ہے، محرم کا 10واں دن۔ 10 نبیوں پر اللہ نے انعام فرمایا، اس وجہ سے بھی اس کو عاشورہ کہا جاتا ہے۔ کتابوں میں تذکرہ ہے حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی، حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پار لگی، حضرت ابراہیم پر آگ گلزار ہوئی، حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے نکلے، حضرت یوسف، حضرت یعقوب، حضرت ادریس، ان نبیوں کے حوالوں سے اس کا ذکر کیا جاتا ہے۔ یہی دن اللہ نے اپنے نبی کے نواسے کے امتحان کے لیے منتخب فرمایا۔ واقعہ کربلا 10 تاریخ کو ہوا، 1 محرم فاروق اعظم کا
दस मुहर्रम शहीद आज़म का। हम सहाबा को भी मानते हैं, अहले बैत को भी मानते हैं, दोनों से अकीदत व मोहब्बत हमारे ईमान का बुनियादी जुज़ है। किसी एक की बेअदबी गुस्ताखी किसी तरह भी हमें गवारा नहीं। आज ख़ास तौर पर ज़िक्र करूँगा अमीरुल मोमिनीन सैयदना फ़ारूक़ आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से। हक व बातिल में फ़र्क करना, इस वजह से आपको फ़ारूक कहा जाता है। इस्लाम की तारीख में उनका नाम बहुत नुमायाँ है। उनका अहद खिलाफत 10 साल 6 महीने और कुछ दिन इस्लामी तारीख में ज़र्रीं सुनहरा दौर है। 44 मुल्क फतह हुए। कितना बड़ा रकबा सल्तनत इस्लामी में दाखिल हुआ। कितने निज़ाम हकूमत वो हमें दे कर गए जो आज पूरी दुनिया में राइज है। उन्हें मुराद रसूल भी कहा जाता है। बाकी सारे सहाबा मुरीद और ये मुराद। मुरीद चाहने वाले को कहते हैं, मुराद जिसको चाहा जाए। अल्लाह ताला से नबी पाक ने इनको मांगा इस्लाम के गलबे के लिए, इस्लाम की इज़्ज़त के लिए। जिसे नबी मांगे जो मुराद रसूल हो, उसकी शान का अंदाज़ा किया जा सकता है। मुहर्रम के इन 10 दिनों में वालिद साहब क़िबला ख़तीब आज़म हज़रत मौलाना मोहम्मद शफ़ी साहब उकाड़वी रहमतुल्लाह ताला अलैह अहले सुन्नत की तरफ से मजालिस मुहर्रम से ख़िताब करते थे। उसमें तौहीद और रिसालत, मसला खिलाफत, खुलफ़ाए राशिदीन का तस्करा, फिर अहले बैत का तस्करा और वाक़िया करबला, लाखों अफराद जमा होते थे और सुना करते थे। आज भी उनके वो ख़िताब यादगार है। अल्लाह ताला उनकी इस काविश पर उन्हें बेपनाह अजर अता फरमाए। अब कराची में जो माहौल है वो पहले जैसा नहीं। लोग रात में 10-10 मील पैदल चलकर भी आया करते थे। अब वो सहूलतें नहीं, कुछ खौफ हो गया, कुछ लोगों ने अपने मिजाज बदल लिए। अल्लाह ताला हमें अच्छी बहारें फिर अता फरमाए। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, या अय्युहन नबी। नबी के माना अल-मुखबिरु अनिल गैब, ए गैब की खबरें देने वाले। हस्बुकल्लाह, काफ़ी है तुम्हें अल्लाह ताला। वमन तबाका मिनल मुमिनीन, और ईमान वालों में से वो जो तुम्हारी पैरवी करें, फॉलो करें। मुफस्सिरीन के मुताबिक ये आयत हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से नाजिल हुई। मेरे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने अपनी ज़ाहिरी ज़िंदगी के 40 बरस पूरे होने पर ऐलान नबूवत फरमाया। नबी तो वो शुरू से थे, ऐलान 40 साल की उम्र में फरमाया। ऐलान फरमाए 6 बरस गुज़र चुके थे। 39 अफराद मुसलमान हो चुके थे। दारे अरकम, ये एक घर था एक सहाबी का जिसमें मुसलमान जमा होते थे, इबादत करते थे, नबी पाक से फैज़ पाते थे, उनके इरशादात सुनते थे। इब्ने माजा में रिवायत मौजूद, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा
رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، حضور نے دعا کی رات میں اللہم اعز الاسلام بعمر ابن الخطاب، خاص طور پر حضرت عمر کے لیے دعا کی، یا اللہ عمر بن خطاب کے ذریعے اسلام کو عزت اور غلبہ عطا فرما۔ ایک روایت میں ہے، مکہ میں دو نوجوان تھے، با اثر تھے، ایک ابو جہل جس کا نام عمر بن ہشام تھا، دوسرے عمر بن خطاب۔ اس روایت کے مطابق حضور نے کہا یا اللہ ان دو میں سے ایک دے دے، تو یوں لگتا ہے غیب سے جواب ملا، محبوب جس کو چاہو لے لو۔ تو حضور نے خاص طور پر حضرت عمر بن خطاب کے لیے دعا فرمائی۔ اگلے دن صبح ابو جہل نے دار الندوہ، یہ ان کا سینٹر تھا، اس میں میٹنگ بلائی، سرداروں کو جمع کیا، اس نبی کا دین پھیلتا جا رہا ہے، لوگ مسلمان ہوتے جا رہے ہیں، کیا کرنا چاہیے؟ شیطان شیخ نجدی کی شکل میں اس میٹنگ میں آ گیا۔ ابو جہل نے کہا یہ تو ہماری خاص میٹنگ ہے، تم کون ہو؟ اس نے کہا انا شیخ النجدی، میں شیخ نجدی ہوں، یہ شیطان کا لقب ہے۔ تو ابو جہل نے کہا تمہارا آنا تو بہت اچھی بات ہے، تم تو خاص اپنے ہو۔ تجاویز پیش ہو رہی تھی، کیا کیا جائے، ہر کوئی تجویز پیش کر رہا تھا، اس شیخ نجدی نے بھی اپنی تجویز پیش کی، میں وہ نہیں دہرا رہا۔ معاذ اللہ، نبی کے قتل کی بات تھی، معاذ اللہ، بس اشارہ کر دیا میں نے۔ سب نے کہا بس یہی، یہ تجویز سب سے زیادہ درست ہے، اسی پر عمل کرنا چاہیے۔ اب سوال یہ تھا کہ یہ تو طے ہو گیا کہ کیا کرنا ہے، مگر کرے گا کون؟ 27 برس کی عمر، جوانی کا جوش، مضبوط توانا جسم والے عمر بن خطاب نے سینہ ٹھوک کر کہا کہ یہ کام میں کروں گا۔ تقدیر مسکرائی کہ تجھے تو رات نبی مانگ چکے ہیں، تقدیر کا فیصلہ تو ہو چکا ہے۔ حضرت عمر بڑے مضبوط جسم والے، دراز قد، اونچے قد والے تھے، کہا جاتا ہے ان کے دونوں ہاتھ ایک ہی قوت سے کام کرتے تھے، دوڑتے ہوئے گھوڑے پر سوار ہو جاتے تھے۔ ابو جہل نے کہا خطاب کے جوان بیٹے، ہمیں تجھ سے ہی یہ امید ہے، اگر تو یہ کام کرنے میں کامیاب ہو گیا تو پھر تیری ہر مراد پوری کی جائے گی، تو جو کہے گا وہ کیا جائے گا۔ گھر گئے، تلوار لی، چہرے پہ غصہ جلال، دارِ ارقم کی طرف رخ کیا، جا رہے ہیں، راستے میں نعیم بن عبداللہ مل گئے، وہ مسلمان ہو چکے تھے۔ عمر کو دیکھا، ہاتھ میں ننگی تلوار دیکھی، چہرے پر غضب دیکھا، پوچھا کدھر جا رہے ہو؟ حضرت عمر کہنے لگے تمہیں پتہ چل جائے گا میں کدھر جا رہا ہوں، تھوڑی دیر میں معلوم ہو جائے گا۔ وہ صحابی تھے، صحابی ہونے کے بعد نبی پاک سے عشق ہو جاتا ہے، ایمان والے کو نبی سب سے زیادہ پیارا ہوتا ہے۔ انہوں نے حضرت عمر کی بات سن کر کہا تم اس نبی کے خلاف کیا کرو گے، تمہارے تو اپنے گھر میں اس نبی کا دین پہنچ چکا ہے۔ حضرت عمر کہنے لگے کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہ تمہاری بہن فاطمہ اور تمہارے بہنوئی سعید بن زید،
मुसलमान हो चुके। तुम्हें यकीन नहीं आता, ये सामने घर है, जाओ जाके देख लो, इस वक्त भी वही कलाम पढ़ रहे हैं जो उस नबी पर उतरता है। कुदरत ने असबाब बनाने होते हैं। हजरत उमर बहन के घर पर गए, ठोकर मार कर दरवाज़ा खोला, देखा तो बहन और बहनोई कुरान पढ़ रहे थे। वल्लज़ी बअसा फ़िल उम्मीयीन रसूला, ये तो वही कलाम है जो उस नबी पर उतरता है। आगे बड़े बहनोई को पकड़ लिया और घूंसे, जिसको कहते हैं, मुक्के मारने शुरू कर दिए। बहन हैरान, भाई आया है, घर में आते हैं, सलाम किया जाता है, हाल पूछा जाता है, इन्होंने आते ही बहनोई को मारना शुरू कर दिया है। वो दरमियान में आई, क्या हो गया भाई, क्यों मार रहे हो, क्या बात हुई है? असल गुस्सा तो बहन पर था, बहनोई को छोड़ा, बहन को मारने लग गए। उमर जैसे जवान की मार वो कहाँ सहती, मुंह से, आंखों से, नाक से आंसू और खून बहने लग गए। उस हालत में बहन ने एक बात कह दी। उमर ने कहा, तुम लोग मुसलमान हो गए हो, मुझे बताए बगैर, मुझसे पूछे बगैर? बहन बोली, अगर यही जुर्म है तो सुन, तू मार मार के जान निकाल सकता है, ईमान नहीं निकाल सकता। हजरत उमर हैरान, ये मेरी वो बहन जो मेरे सामने आंख नहीं उठाती थी, आज इतनी जुर्रत से बोल रही है, ये नबी क्या कर देता है? जो इसका कलिमा पढ़ ले वो इसका दीवाना शैदाई हो जाता है। बहन बहनोई को आखिर उमर ने इस कदर मारा के जख्मों से निकल कर खून की बहने लगी धारा। बहन बोली, उमर हमको अगर तू मार भी डाले, शिकंजों में कसे या बोटियां कुत्तों से नुचवा ले, मगर हम अपने दीने हक से हरगिज फिर नहीं सकते। बुलंदी मारिफत की मिल गई है, गिर नहीं सकते। दहन से नामे हक, आंखों से आंसू, मुंह से खून जारी, उमर के दिल पे इस नक्शे से इबरत हो गई तारी। क्या हो गया, ये मेरी वही बहन है, लेकिन आज इसकी जुर्रत देखो, शेरनी की तरह मुझे कह रही है, जान ले सकते हो, ईमान नहीं ले सकते। अल्लाह ने जो कुछ होना था उसका सबब बना दिया। कहने लगे, मैं जब आया था तुम कुछ पढ़ रही थी। बहन ने कहा, हाँ, अल्लाह का कलाम पढ़ रही थी, दिखाओ मुझे। ईमान वाली थी, जुर्रत से कहा, तुम उसको छू नहीं सकते क्योंकि तुम पाक नहीं हो। हैं? अच्छा, छू नहीं सकता तो सुन तो सकता हूं। हां, पढ़ने का मजा आज कुछ ज्यादा आएगा। पानी से वुजू करके पढ़ती थी, अब तो तुमने खून से वुजू करवा दिया। बहन ने सूरह ताहा की इब्तदाई आयतें पढ़ी, हजरत उमर की आंखों से आंसू जारी हो गए।
ज़बान से निकला अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। वही बहन जिसको अभी गुस्सा था भाई की हरकतों पे, अब वही वारी हो रही थी। कितने अच्छे हो, तुमने इस्लाम कबूल कर लिया है, दीन ईमान, दीन और ईमान को कबूल कर लिया है। हज़रत उमर ने तलवार ली, निकले रुख उसी मकान की तरफ। वहाँ खिड़की से किसी ने देखा, कहा उमर बिन ख़त्ताब आ रहा है, हाथ में नंगी तलवार है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा हज़रत सैयदु शुहदा हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब दो दिन पहले मुसलमान हुए थे, वो भी वहाँ बैठे हुए थे। कहने लगे, उमर अगर अच्छे इरादे से आ रहा है तो ठीक, वरना उसी की तलवार से उसका सर ना काट दूँ तो मुझे हमज़ा ना कहना। हुजूर मुस्कुराए, फरमाए मुझे पता है उमर किस इरादे से आ रहा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद दरवाजे पर तशरीफ ले आए। हजरत उमर आए तो हुजूर ने उनके सीने पे हाथ फेरा, हाथ मारा। नबी का हाथ लग जाए तो फिर क्या कुछ होता है। फरमाए कैसे आए हो। अदब से अर्ज की, हाजिर हुआ हूँ सर झुकाने को, खुदा पर और रसूल पाक पर ईमान लाने को। कलिमा पढ़ा, सहाबा ने खुश होकर नारा लगाया। उसकी गूंज से मक्के की पहाड़ियों तक उसकी गूंज गई। उसी वक्त इब्ने माजा में हदीस मौजूद, हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा रवायत फरमाते हैं, जिब्रील अमीन आए, लम्मा अस्लमा उमरो नज़ला जिब्रील फ़क़ाल या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम لقد استبشر اهل السماء باسلام عمر, मैं आसमान के फरिश्तों का नुमाइंदा बनकर आया हूँ या रसूल अल्लाह, आसमान के फरिश्ते भी हज़रत उमर के मुसलमान होने पर खुशियाँ मना रहे। वो भी खुश हो रहे हैं। अंदाज़ा कीजिए, जिस हस्ती के मुसलमान होने की खुशी मलाइका भी मनाए, कितनी शान वाला है। हज़रत उमर नबी पाक से कहते हैं, हम सच्चे हैं तो फिर छुप कर इबादत क्यों करते। आज हम काबतुल्ला में सरे आम नमाज अदा करेंगे। उधर अबू जहल गलियों में फिर रहा है, जो मिलता है उससे पूछता है, कुछ सुना तुमने, कोई खबर। अगले पूछते थे, क्या खबर आनी है। वो कहता, नहीं मैंने ऐसे ही पूछ रहा हूँ, कोई नई खबर तो नहीं। वो इंतज़ार में था कि उमर तलवार लेकर गए हुए हैं, अभी खबर आ जाएगी। लेकिन अचानक उसने क्या देखा, हज़रत उमर और हज़रत हमज़ा एक आगे और एक काफ़िले के पीछे काबे की तरफ जा रहे हैं और फारूक आज़म ऐलान करवा रहे हैं, जिसने अपनी बीवी को बेवा और बच्चों को यतीम करना हो, कराना हो, मेरा रास्ता रोक ले, मेरे सामने आ जाए, मैं काबे में खुले आम नमाज पढ़ने जा रहा, मैं मुसलमान हो गया हूँ। अबू जहल कहने लगा, ओहो, इस पर भी नबी का जादू चल गया, ये 40वें मुसलमान हैं हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन। इनके बारे में तिर्मिज़ी में हदीस मौजूद, हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन हो रावी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लौकाना नबीयुन बादी लकाना उमर इब्नुल खत्ताब,
मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी होना होता तो उमर बिन खत्ताब नबी होते। यानी उनमें नबियों वाली खूबियाँ थीं। कितनी शान है। मौलाए कायनात, मौलाए गमगुसार, हैदरे कर्रार, मौलल मुस्लिमीन हज़रत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के हवाले से अभी आपने ज़िलहज के महीने में सुना, हुजूर ने फरमाया जिसका मैं मौला हूँ उसके अली भी मौला है। मौला के माने दोस्त, प्यारा, मददगार। इस हदीस को सुनने पढ़ने वालों को बताना चाहता हूँ, जिस नबी ने हज़रत अली को मौला फरमाया है ये भी उसी नबी का इरशाद है। उन्होंने हज़रत उमर के लिए फरमाया कि मेरे बाद कोई नबी होना होता तो उमर नबी होते। वो फरमान मानते हो नबी का, ये फरमान भी मानो। हज़रत उमर के बारे में जो फरमाया वो भी मानो, हज़रत उस्मान के बारे में जो फरमाया वो भी मानो, और इससे पहले सिद्दीक़ अकबर की शान में जो फरमाया वो भी मानो। तो याद रहे हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह ताला अन्ह मुरादे रसूल हैं। अल्लाह से मांग कर लिया, किस लिए? या अल्लाह इनके ज़रिए इस्लाम को गलबा अता फरमा। अब दूसरी बात कर रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। हदीस है बड़ी मशहूर सहीहैन में, हज़रत साद इब्न अबी वक्कास रदी अल्लाह ताला अन्हो वो रावी हैं। वल्लज़ी नफ्सी बियदिही मा लकियक शैतानु सालिकन फज्जन कत्तु इल्ला सलक सलक फज्जन गैर फज्जिक। और दूसरी में फरमाया इन शैतान यफिरु मिन जिल्ले उमर। हुजूर ने हज़रत उमर को अपनी लाठी फरमाया, ये भी फरमाया शैतान वो रास्ता छोड़ देता है जिस रास्ते पर उमर जाता है, और ये भी फरमाया कि शैतान उमर के साए से भागता है। कितनी बड़ी बात है। फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्ह, ये आपको जब भी हदीस सुनाता हूँ तो ये जवाब भी देता हूँ। कुछ लोग कहते हैं देखो नबी से शैतान नहीं भागता, हज़रत उमर से भागता है, तो वो आगे से फिर जो मर्ज़ी आती है उनकी बोलते हैं। मैं पूछना चाहता हूँ हज़रत उमर किसकी लाठी हैं? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत उमर के लिए ये किसने फरमाया है? नबी ने फरमाया है। लाठी अकेली रख दो रास्ते में, जानवर भागेगा? जब वो किसी के हाथ में होगी तो ही भागेगा ना। समझदारी की बात करो। हुजूर ने हज़रत उमर के लिए जो फरमाया वो नबी की बरकत से है, नबी की वजह से है। उनको जो शान मिली है वो नबी की वजह से मिली है। तो जो नहीं समझते उनको समझना चाहिए। ये हदीस बार बार आप सुनते हैं, बार बार सुनाते हैं, अच्छा लगता है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, तारों भरी रात थी, आसमान पर तारे ही तारे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम मेरे पास थे। मैंने अर्ज़ की हुजूर आसमान के तारों के बराबर भी किसी की नेकियां हैं? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने फौरन फरमाया हाँ, इतनी नेकियां उमर फारूक की हैं। ध्यान से सुनिएगा, उम्मुल मोमिनीन का अकीदा क्या है? नबी को खबर है। आज आसमान के तारे कोई गिन सकता है ऊंची? आपके यहाँ एक मुहावरा है अख्तर शुमारी, तारे गिनना। कोई कहते हैं ना सारी रात तारे गिन के गुजारी, वो इंतज़ार के मानों में होता है।
लेकिन तारे कोई गिन सकता नहीं। उम्मुल मोमिनीन का अकीदा नबी जानते हैं। हुजूर आगे से ये नहीं फरमाते मुझे क्या पता तारे कितने हैं, जिब्रील आएगा उससे कहूँगा अल्लाह से पूछ के बताओ कितने तारे बनाए फिर जवाब दूंगा, नहीं। फौरन फरमाते हैं इतनी नेकियां उमर फारूक की है। अब हजरत आदम से लेकर आखिरी आदमी तक किस किस ने कितनी नेकियां करनी है, दिखा के करनी है, छुपा के करनी है, मेरे नबी को सब खबर, सब खबर है। अल्लाह की अता से, खुद से नहीं, अल्लाह की अता से वो सब जानते हैं। हज़रत उमर के बारे में नबी का ये फरमान कितनी शान जाहिर कर रहा है उनकी, कि उनकी नेकियां कितनी है, आसमान के तारों के बराबर। अब कौन उनका रुतबा बयान करे, सोचिए, गौर कीजिए। हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो, बुखारी और मुस्लिम में हदीस मौजूद है, नबी पाक ने फरमाया ख्वाब में मुझे दूध पिलाया गया, मैं नाखूनों तक सैराब हो गया, जो बाकी बचा वो मैंने उमर को दे दिया। इसकी ताबीर बताई गई इल्म, नबी पाक की बारगाह से उनको ख़ास इल्म मिला, ख़ास शान मिली। ये हज़रत फारूक आज़म के बारे में आपने सुना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद तिर्मिज़ी शरीफ में फरमाया, हर नबी के आसमान में दो वज़ीर और ज़मीन में दो वज़ीर, मेरे दो वज़ीर आसमानों में जिब्रील व मीकाईल और ज़मीन में मेरे दो वज़ीर अबू बकर व उमर रदी अल्लाहु अन्हुम। ये हदीस तिर्मिज़ी शरीफ में, قال علی ابی بکر و عمر, हुजूर ने हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर के लिए फरमाया, हाजान सैदा कहूल अहल जन्नत मिनल अव्वलीन वल आखिरीन इल्लन नबीयीन वल मुरसलीन, यह अबू बकर और उमर कहूल अहल जन्नत के सरदार हैं नबियों रसूलों के सिवा, जो पहले से चले आ रहे हैं हज़रत आदम के वक्त से लेकर और आखिर तक जितने भी अधेड़ उम्र के लोग मिडिल एज वाले जन्नत में जाएंगे, हज़रत अबू बकर उमर उनके सरदार हैं। हसनैन करीमैन के लिए फरमाओ जन्नत के नौजवानों के सरदार, इनके लिए फरमाया ये अधेड़ उम्र वाले जन्नतियों के सरदार। तिर्मिज़ी शरीफ में हदीस मौजूद, हज़रत इब्ने उमर रदी अल्लाहु अन्हुमा रावी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ लाए, दाईं तरफ हज़रत अबू बकर, बाईं तरफ हज़रत उमर थे। हुजूर ने फरमाया, हाकज़ा नुबअसु यौमल क़ियामा, क़ियामत के दिन इसी तरह हम उठेंगे, मेरे दाईं तरफ अबू बकर होंगे, बाईं तरफ उमर होंगे। अंदाज़ा करें। और अलमुस्तदरिक में रिवायत, हुजूर ने इनको देख के फरमाया, हाजान सम्उ वल बसरु, ये मेरे लिए कैसे हैं आँखों और कान की तरह, ये मेरे आँख और कान हैं। हुजूर जिनके लिए ये फरमाएं उनका अंदाज़ा कर लिया जाए। तिर्मिज़ी में हदीस मौजूद, हज़रत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हो रावी, हुजूर की हैबत की वजह से कोई हुजूर को आंख उठाकर आंख भरकर नहीं देख सकता था। ये हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर थे, ये नबी पाक को देखते तो मुस्कुराते, हुजूर इनको देखते तो मुस्कुराते थे। मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों, मैं ये हदीस आपको मेराज की रात भी सुनाता हूँ, एक बार फिर सुने। और ये बुखारी और मुस्लिम सहीहैन में हदीस मौजूद है, हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हो रावी हैं, हुजूर ने मेराज से वापस आकर हज़रत उमर से फरमाया,
कि मैंने जन्नत में एक महल देखा, जन्नत में एक कसर महल देखा, तो मैंने पूछा किसका है ये, कुल तो लिमन हाजा, ये किसके लिए है, तो बताया गया ले उमर बिन अल-खत्ताब, ये आपके यार उमर बिन खत्ताब का है, ख़ास तौर पर उनके लिए फरमा दिया। हुज़ूर जानते थे ऐसे लोग होंगे जो हज़रत उमर के ख़िलाफ़ बातें करेंगे, हुज़ूर ने आकर गवाही दे दी, उमर मैं तेरा महल जन्नत में देख कर आया, नहीं नहीं फरमाया मैं उसमें जाने लगा, फिर तेरी गैरत की वजह से नहीं गया। हज़रत उमर रोने लग गए, हुज़ूर आप उसमें बरकत होती कदम रखते, लेकिन नबी ने बता दिया इनके लिए जन्नत में महल बनाया जा चुका है। ये इसलिए बातें एक दो सुना रहा हूँ, हर साल सुनाता हूँ बार बार, ताकि आप लोगों को पता चल जाए सहाबा और अहले बैत में प्यार कितना था, वो आपस में कितने शीर व शकर थे। ज़रा सुने, मदाइन फता हुआ, बहुत ज़्यादा सामान आया, ईरान का वो इलाका मदाइन, किताबों में लिखा है मदीना मुनव्वरा में सामान के पहाड़ बन गए, इतना सामान, सोना चांदी चमड़ा कपड़े तरह तरह की चीज़ें। हज़रत उमर फ़ारूक तकसीम करने के लिए बैठे माले गनीमत, दुश्मन के इलाके से जो माल मिले उसको क्या कहते हैं, माले गनीमत, वो मुजाहिदों में मुसलमानों में तकसीम किया जाता है। अगर फतह करने वाला मुसलमान ना हो तो फिर माले गनीमत नहीं बनता, फिर तकसीम कैसी। जो हज़रत उमर को मुसलमान नहीं मानते मानते इनको सोचना चाहिए। ये गले फाड़ फाड़ के कहते हैं हुजूर के बाद सिर्फ तीन सहाबी मुसलमान रहे, बाकी सारे ईमान से निकल गए, ये नबी की तौहीन करते हैं या नहीं करते। वो सहाबा जिन्होंने माँ बाप को छोड़ा, घर बार को छोड़ा, सामान को छोड़ा, वतन को छोड़ा, नबी पे जाने कुर्बान की, ये कहते हैं वो दीन छोड़ गए। तो अगर इनको पसंद नहीं आ रहे वो लोग, तो ये अपनी फिक्र करें। अल्लाह ने कुरान में उनकी शान में फरमा दिया, अल्लाह उनसे राज़ी वो अल्लाह से राज़ी, उनके सच्चे पक्के मोमिन होने की गवाही खुद रब ने दी है। हज़रत उमर तकसीम करने के लिए बैठे, हज़रत उमर के बेटे हज़रत अब्दुल्ला मौजूद देख रहे हैं कि मेरे बाप माले गनीमत तकसीम करने बैठे हैं। नवासा रसूल हज़रत इमाम हसन तशरीफ़ लाए, हज़रत उमर ने कहा अला रास वल ऐन, सर आँखों पर आपका आना ऊंची, ये खुशी से कहा जाता है या गुस्से से, अंदाज़ा करें। अमीरुल मोमिनीन हमारा हिस्सा, हज़रत उमर ने उनको 1,000 दिया, कितना उन्होंने लिया, वो तशरीफ़ ले गए। उनके भाई सैयदना इमाम हुसैन आए, अमीरुल मोमिनीन हमारा हिस्सा फरमाया अला रास वलैन, उनको भी 1,000 दिया, वो भी तशरीफ़ ले गए। वो अमीरुल मोमिनीन कह रहे हैं, उनको मान रहे हैं, ये लोग हज़रत उमर को नहीं मान रहे, तो ये हज़रत इमाम हसन हुसैन को क्या पैगाम दे रहे हैं कि आप जिसको मानते हैं हम उसको नहीं मानते, यही पैगाम दे रहे हैं ना ये लोग। हज़रत उमर के अपने बेटे अब्दुल्ला ने कहा बाजान मेरा हिस्सा, आपने उसको 500 दिए, हसनैन को 1,000 और बेटे को 500। मुसनद बज़ार में रिवायत मौजूद, बेटे ने कहा अब्बा जान आपने हसनैन को 1,000 दिया है, मुझे सिर्फ 500, मैं पुराना मुजाहिद हूँ, मैं उस वक्त से इस्लाम के लिए लड़ रहा हूँ जबकि ये कम सिन थे, अभी इनकी उम्र कम थी, मैं पुराना मुजाहिद हूँ, मेरी खिदमात बहुत हैं,
तो हज़रत उमर आगे से ये नहीं कहते मेरी मर्ज़ी, नहीं, जवाब क्या देते हैं, फरमाते हैं क्या तेरे नाना रसूलुल्लाह है, क्या तेरी माँ जन्नत की औरतों की सरदार है, क्या तेरी खाला नबी की बेटियों के नाम लिए उन्होंने, फजीलत बताई के अहले बैत को क्या शान हासिल है। एक शख्स जो ये सारा कुछ देख सुन रहा था वो वहां से उठा और हजरत अली के दरवाजे पे चला गया। मौलाए कायनात का दरवाजा खटखटाया, हजरत अली तशरीफ लाए, उसने ये सारा वाकया सुनाया। हजरत अली को लगाई बुझाई के लिए नहीं, होता ना भड़काने के लिए, इधर की उधर, उधर की इधर, वो बात नहीं, जाके सुनाया खुश होकर कि हजरत उमर ने आपके बच्चों को किस तरह, नबी पाक के बच्चे समझकर किस तरह कदर की। तो हजरत अली ने फरमाया बेशक मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, इन्ना उमर इब्न अल खत्ताब सिराजु अहलिल जन्ना, उमर बिन खत्ताब अहले जन्नत के आफ्ताब हैं। चिराग माना करते हैं कुछ लोग, तो चिराग हैं। अब उसने ये हदीस सुनी, वो फिर वापस आया, उसने वापस आकर हज़रत उमर को बताया कि मैं आपके पास से होकर हज़रत अली के पास गया था, उनको मैंने सारा वाक़या सुनाया, उन्होंने ये हदीस मुझे सुनाई है, हज़रत उमर ने चार आदमी साथ लिए, वो हज़रत अली के दरवाज़े पे चले गए। क्या कहा, ए अबुल हसन, क्या आपने इस शख्स के सामने ये हदीस बयान की है? हज़रत अली ने कहा बिल्कुल की है, मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना। हज़रत उमर ने कहा मुझे लिख दीजिए, मुझे लिख दीजिए। हज़रत अली ने लिख दिया। हज़रत उमर ने कहा ये लिखा हुआ मेरे कफन में रखना। अगर हज़रत अली और हज़रत उमर के दरमियान कोई दुश्मनी होती तो ये बातें होती? पूछ रहा हूँ। हज़रत अली अपने एक बेटे का नाम उमर रखते हैं, एक अबू बकर, एक का उस्मान। दुश्मनों के नाम पे नाम रखे जाते हैं बच्चों के या दोस्तों के नाम पे? उनमें मोहब्बत थी, प्यार था। ये आजकल के लड़ने वाले जो हैं इनका काम है लड़ना, वो बड़ी मोहब्बत वाले, बड़ी इज्जत वाले। हज़रत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हो कितनी शान वाले हैं। टाइम बहुत थोड़ा है, वाकयात बहुत हैं, मैंने एक दो बातें मजीद करनी हैं। पहली बात तो ये सुने कि हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अबू बकर, हज़रत अबू बकर हज़रत उमर को शेखैन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? शेखैन। और हज़रत उस्मान और हज़रत अली को साहिबैन। ठीक है, ये शेखैन दोनों, हज़रत अबू बकर हज़रत उमर, हम अहले सुन्नत व जमात क़ुरान व हदीस के मुताबिक अकीदा रखते हुए मानते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालिही वसल्लम के बाद नबियों रसूलों से अफजल कौन है? नबियों रसूलों के बाद लोगों में अफजल, लोगों से अफजल, नबियों रसूलों के बाद लोगों से अफजल हज़रत अबू बकर और फिर हज़रत उमर। अब ये बयान आपको मैंने सुनाया है, यही सवाल हज़रत अली के बेटे मोहम्मद बिन हनफिया, वो हज़रत अली से ये सवाल करते हैं कि नबी पाक के बाद अफजल कौन, तो वो कहते हैं अबू बकर। उनका उनके बाद कौन, फरमाया उमर। हज़रत अली यही जवाब देते हैं। तो जब हज़रत अली ऐसा मानते हैं तो हमें भी ऐसा ही मानना चाहिए या नहीं? ऊंची कहिएगा। तिर्मिज़ी शरीफ में हदीस मौजूद, हज़रत जाबिर रदी अल्लाह ताला अन्हो रावी,
हज़रत उमर ने हज़रत अबू बकर से कहा, या खैर अन्नास बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ नबी पाक के बाद लोगों में बेहतर लोगों में सबसे बेहतर। ये हज़रत उमर किसको कह रहे हैं? हज़रत अबू बकर को। तो हज़रत अबू बकर आगे से जवाब दे रहे हैं, अमा इन्नका इन कुलता ज़ालिक फ़लक़द समेत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूलु मा तलात शम्सु अला रजुलिन खैरिम मिन उमर। तुम मुझे कह रहे हो, तुमने मुझे खैरन नास कहा बाद रसूल के, हुजूर के बाद मैं सबसे बेहतर, तो मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तुम्हारे बारे में सुना है कि तुमसे बेहतर शख्स पे सूरज नहीं चढ़ा है। आपस में प्यार है, वरना कोई किसी को उसकी फजीलत की बातें सुनाएगा? तो अंदाज़ा कर लें, हमारे यहाँ साइंस और दुनिया वाले कहते हैं फोर एलिमेंट्स अनासरे अरबा, चार चीज़ें हैं जिनसे ये दुनिया कायम है, आग हवा पानी मिट्टी, इनको अनासिर अरबा फोर एलिमेंट्स कहा जाता है। सब चीज़ें इन्हीं से बनी हैं। हज़रत उमर ने इन चारों पर हुकूमत करके दिखाई है। वाकयात आप सुनते रहते हैं, मदीना मुनव्वरा की ज़मीन पर बैठे हैं, ज़मीन हिलने लगी, जिसको आप जलजला कहते हैं, अर्थक्वेक ट्रेमरिंग। हज़रत उमर के पास दिर्रा, ये चमड़े का बना हुआ, आपने इस पर ज़ोर से मारा, क्यों हिलती है? क्या मैं तुझ पे अदल नहीं करता? ज़मीन हिलना बंद हो गई। ज़मीन पर हुकूमत है या नहीं? जुम्मे का खुतबा इरशाद फरमा रहे हैं मस्जिद नबवी में मिंबर पर, और खुतबे के दरमियान फरमाते हैं या सारियत अल जबल, तीन मर्तबा ये फरमाया या सारिया तो अल जबल। लोग बड़े हैरान, ये सारिया कौन है? उसको पहाड़ पर चढ़ने पहाड़ की तरफ जाने का क्यों कह रहे हैं? खुतबा हुआ, नमाज हुई, लोगों ने पूछा अमीरुल मोमिनीन ये तीन मर्तबा आपने खुतबे में आज ये कहा है, क्या मतलब? फरमाया सारिया को अमीर लश्कर बनाकर मैंने भेजा है जंग के लिए। मैंने खुतबे के दरमियान देखा पहाड़ के दूसरी तरफ काफिरों ने तैयारी पूरी की हुई थी, मोर्चे संभाले हुए, और पहाड़ के इस तरफ सारिया और उनका लश्कर आराम कर रहा था। मैंने उनको खबरदार किया। तकरीबन बाज़ लोग कहते हैं एक महीने का फासला था। हज़रत उमर मस्जिद नबवी में खड़े हुए देख भी रहे हैं, आवाज भी पहुंचा रहे। जब नबी के गुलामों की ये शान है, आका की क्या शान हो। साइंस वालों ने यही बात देखकर रेडियो ईजाद कर लिया, इंसान के मुंह से आवाज निकलती है, फजा में मौजूद हो जाती है, उसको कैच किया जा सकता है एंटीना एरियल लगाकर। साइंस वालों ने ईजाद कर ली, और कुछ मुसलमान कहलाने वाले इनकार करते हैं, उनको नबी की शान पसंद नहीं। ऐसे भी है, लोगों ने तारीख वक्त नोट कर लिया। हज़रत सारिया जब फतह करके वापस मदीना आए, लोगों ने कहा सारिया अपने सफ़र की कोई ख़ास बात सुनाओ। हज़रत सारिया ने कहा बाकी तो जैसे वाकयात होते हैं, एक ख़ास वाकया ये कि जुम्मे का दिन था, ये वक्त था, हम आराम कर रहे थे, अचानक आवाज़ आई या सारिया तो अल जबल। मैंने आवाज़ पहचान ली, ये तो अमीरुल मोमिनीन की आवाज़ है। मैंने लश्कर को तैयारी का हुक्म दिया, हमने पोजीशन संभाल ली, अगर हज़रत उमर हमें ना बताते तो मुखालिफ दुश्मन हम पर हमला कर देता। हमने मोर्चे संभाल लिए, लड़े हम हैं, फतह हज़रत उमर ने दिलवाई है। हवा पर हुकूमत है या नहीं? ऊंची अंदाजा करें, मिस्र फतह हुआ, मशहूर मुल्क है, कुरान में उसका नाम आया,
हज़रत उमर ने फतह किया। जब फतह हो गया तो मिस्र वाले वहाँ के गवर्नर के पास आए। गवर्नर मिस्र हज़रत अमर बिन आस रदी अल्लाहु ताला, ये हज़रत अमर बिन आस की बात आई है तो आपको ये बात भी सुना दूँ। इनके बेटे का नाम है अब्दुल्ला, अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस। क्यों बात सुना रहा हूँ? ताकि एक सवाल का जवाब हो जाए। ये अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस की आदत थी, हुजूर के सामने बैठ के जो हुजूर फरमाते थे वो लिख लेते थे, इनको लिखना आता था, ये लिख लेते थे। कुछ सहाबा ने इनसे कहा, तुम हर बात क्यों लिखते हो? जो हुक्म हो वो लिखा करो, बाकी बातें जो हुजूर करते हैं वो क्यों लिखते हो? हर बात तो नहीं लिखनी चाहिए, सिर्फ हुक्म हो इरशाद हो वो लिखें। हर बात क्या करनी है लिख के? अपने तौर पर उन्होंने कोई बात कही, कभी हुजूर का मूड कुछ है कभी कुछ है, जो अहकाम इरशाद फरमाए वो लिखो। इन्होंने हुजूर को आकर कहा कि हुजूर कुछ साहबी इस तरह कह रहे हैं, मेरे नबी ने फरमाया जो मेरे मुंह से निकलता है वो हक है, मेरे मुंह से हक के सिवा कुछ निकलता नहीं, तुम लिख लिया करो। बात मैंने क्यों की? बहुत से लोग कहते हैं जी हदीस तो बहुत बाद में लिखी गई, 200 साल के बाद लिखी गई। मैंने इसलिए ये सुना दिया, नबी के सामने भी लिखी गई है। इनका सहीफ़त सादिका मशहूर है जो बुखारी और मुस्लिम में शामिल। अमर बिन आस गवर्नर थे मिस्र के, लोग उनके पास आए कि जी आपने फतह कर लिया ये इलाका, यहाँ दुनिया का सबसे बड़ा दरिया है जिसको दरियाए नील कहते हैं, रिवर नाइल इंग्लिश में कहते हैं। ये दरियाए नील खुश्क हो जाता है हर साल, करीब की बस्तियों में से हम लड़की ढूंढते हैं, जवान खूबसूरत, उसको दुल्हन बनाते हैं, दुल्हन बना के रात के वक्त उसको दरिया के बीच में बिठाते हैं, कोई बला आती है उसको ले जाती है और फिर पानी आना शुरू होता है, यानी सालाना एक लड़की इसके भेंट चढ़ाई जाती है। अब पानी खुश्क हो गया है, आप आए हैं, बताइए हम क्या करें? तो हज़रत अमर बिन आस कहते हैं, मैं अमीरुल मोमिनीन को लिखता हूँ, उनसे पूछता हूँ, वो जैसे कहेंगे हम वैसे करेंगे। मेहरबानी। हज़रत अमर बिन आस ने मदीना मुनव्वरा ख़त भेजा। हज़रत उमर को जब ख़त मिला तो आपने दरियाए नील के नाम खत लिखा, दरियाए नील के नाम ऊंची गई है। आज का नौजवान कहेगा दरिया कौन सी जबान पढ़ता था, कहाँ से पढ़ी थी, आंखें कहाँ थी, दिमाग कहाँ था, समझ कहाँ थी, यही बातें करते हैं। इनको ईमानियात और रूहानियात की समझ, छोटी सी चिप बनाई हुई है रेयर अर्थ के मसाले से, टेलीफोन में लगाते हैं, कंप्यूटर में लगाते हैं, दुनिया जहान की बातें उसमें, शक्लें सब कुछ आ जाएं वो मान लेते हैं, अल्लाह की अता से कमाल मानते। हजरत उमर ने दरियाए नील को ख़त लिखा है, दरियाए नील मैं अल्लाह का बंदा उमर बिन ख़त्ताब तुझसे पूछता हूँ, तू किसके हुक्म से चलता है? अगर तू अल्लाह के हुक्म से चलता है तो मैं अल्लाह से अर्ज़ करता हूँ वो तुझे चलाए, अगर तू किसी और के हुक्म से चलता है तो हमें तेरी ज़रूरत नहीं, चल वरना तुझे कोड़े मार के चलाऊँगा। गवर्नर को ख़त भेजा कि ये जिस वक्त लड़की बिठाते हो ना उस वक्त जाके ये ख़त दरिया में डाल देना और फिर मुझे रिपोर्ट दो क्या हुआ। मिस्र वाले हैरान के, जी देखो जी दरिया के नाम ख़त आया है,
जिसने फोन बजाया बाहर से बंद करके नहीं आ सकते थे। दरिया के नाम खत आया है, सारे लोग जमा हुए। हजरत अमर बिन आस गए और दरियाए नील में वो खत रख दिया। वो लड़की छोड़ के आते थे तो सुबह पानी आना शुरू हो जाता था। अब रात को खत डाला है दरिया में, लोगों को नींद नहीं आ रही, सुबह कब होगी जाके देखें क्या हुआ। फजर की नमाज पढ़ के दुनिया आई तो पहले लड़की छोड़ के जाते थे तो पानी सिर्फ आना शुरू होता था, अब सुबह आके देखा दरिया पूरा पूरा भरा हुआ बह रहा। पानी पर भी हुकूमत है या नहीं है? ऊंची मुसलमानों का लश्कर जा रहा है, हजरत उमर अपना कपड़ा दे रहे हैं, साफा चादर दी है, उसमें भी फटा हुआ कहते हैं सुराख थे उसमें। फरमाया रास्ते में अगर कोई मुश्किल पेश आए इसको इस्तेमाल करना, कहीं आग आए तो इसको दिखा देना। आग कपड़े को जलाती है या नहीं? हजरत उमर कह रहे हैं आग को दिखा देना। रास्ता था, बड़ी मुश्किल मिला, उसमें आग लगा दी थी दुश्मनों ने कि मुसलमान गुजर ना सके। मुसलमानों को बड़ी मुश्किल पेश आ रही, अचानक याद आया हजरत उमर ने चादर दी थी, वो चादर दिखाते जा रहे, आग भागती जा रही। आग पर भी हुकूमत है या नहीं? आग, हवा, पानी, मिट्टी, नबी के गुलाम बने हैं तो जहान पर हुकूमत कर रहे हैं। आज हम भी अगर नबी के सच्चे गुलाम बन जाएं तो जहान पर हमारी हुकूमत होगी या नहीं होगी? मगर हमने दूसरों को खुद पर हाकिम बना लिया, ख्वाहिशात को, माल को, दुनिया की रगबत को, गैरों को हाकिम बना लिया। इस्लाम का कला पाकिस्तान गैर मुस्लिमों के चंदे से चल रहा है, वो भी सूद का पैसा, हराम का पैसा, उस पर खुश हो रहे हैं। हाँ जी, सूद का पैसा मिल गया, खुशियां मनाओ, ये हाल हो गया। 10 साल 6 महीने हुकूमत की है हजरत फारूक आजम ने, 44 मुल्क फतह किए। कितने? 44 मुल्क। बैतुल मक़दस आज भी इंतजार कर रहा है मुसलमानों का, कब आओगे मुसलमान और मुझे आज़ाद कराओगे यहूदियों के शिकंजे से। हजरत उमर ने लश्कर भेजा, फतह हो गई। यहूदियों ने कहा, वहाँ जो ईसाई यहूदी थे, हम शहर की चाबी, शहर पर कब्जा उस वक्त देंगे जब तुम्हारा अमीर खुद आएगा, अपने अमीर को बुलाओ। पैगाम आया मदीना मुनव्वरा, हजरत उमर एक शख्स को साथ लेकर चलते हैं। कितने अफराद? एक सवारी, एक ऊंट लिया, एक है खुद और एक साथ गुलाम ले लिया। हमें पता चल जाए आज जी फलाने मुल्क जाना है, उससे मुआहदा होना, पूरा जहाज भर के ले जाते हैं कौम के पैसे का, कितने होटलों के खर्चे, कितने दूसरे खर्चे, भर के लेके जाते। बैतुल मक़दस फतह हुआ, हजरत उमर सिर्फ एक गुलाम साथ लेते हैं। तय पाता है कि 2 घंटे तुम सवारी करोगे, 2 घंटे मैं सवारी करूँगा। ये उसने कहा जी मैं गुलाम हूँ, फरमाया नहीं, फैसला हो गया, 2 घंटे तुम बैठोगे, मैं रस्सी पकड़ के चलूँगा, फिर 2 घंटे मैं बैठूँगा, तुम रस्सी पकड़ के चलोगे। तय पा गया इसी तरह टाइम। वहाँ पहुँचे तो सफ़र की वजह से गर्द वगैरह के आसार, सालारे लश्कर ने कहा मैंने पानी और जोड़ा रखा हुआ है, हजरत गुसल करके नया जोड़ा पहन लीजिए। नबी ने दुआ की थी, या अल्लाह इस्लाम को उमर के ज़रिए इज़्ज़त और गलबा अता फरमा। वो उमर क्या जवाब देते हैं? हमारी इज़्ज़त कपड़ों से नहीं है, इस्लाम से है। फरमाया इसी तरह जाऊँगा,
हजरत पानी है, कपड़े हैं, पहन लीजिए, सारी दुनिया आपको देखने की मुंतजर। फरमाया इसी तरह जाऊंगा। शहर में दाखिल होने लगे तो बारी आ गई गुलाम के बैठने की। उसने कहा मैं कुर्बान करता हूं। बारी फरमाया रास्ते में क्यों नहीं कुर्बान की, अब क्यों कुर्बान कर रहा है? तू बैठेगा, मैं रस्सी पकड़ के चलूंगा। लोग छतों पे चढ़े हुए, लोगों ने पूछा ये जो आ रहा है सवार, ये कौन है, रस्सी पकड़े हुए कौन है? जवाब दिया रस्सी पकड़े हुए अमीरुल मोमिनीन है, सवार उनका गुलाम है। उन्होंने कहा हम कलमा पढ़ के मुसलमान होते हैं, हमने ये सुना हुआ था जब मुसलमानों में नबी का गुलाम इसको फतह करेगा तो जब वो शहर में आएगा खुद पैदल होगा, सवारी पर गुलाम होगा। ये फारूक आजम। रोम का सफीर आया मदीना मुनव्वरा में सफारती ताल्लुकात कायम करने के लिए। दोपहर का वक्त था, वो मदीने की गलियों में फिर के देख रहा है, सादे से मकान, सादी सी गलियां, लोग बड़े मुतमईन, हर कोई अपने काम में लगा हुआ है, कोई खौफ कोई खतरा नहीं, अमन ही अमन। लोग बैठे हुए थे, उसने पूछा तुम लोग अपने, तुम्हारा बादशाह कौन है? लोगों ने कहा हमारा बादशाह अल्लाह है। उमर को क्या कहते हो? उनका अमीरुल मोमिनीन कहते हैं। उनका महल कहाँ है? उनका सामने गली में वो मकान उनका। महल का क्या मतलब है? जैसे हमारे मकान है वो सामने उनका मकान है। वो हैरान, जिसके नाम से दुनिया कांपती है, वो इतना सादा कहाँ है? वो एक औरत उसको देख रही थी क्योंकि उसका लिबास अजनबी का, ये कोई गैर आया हुआ है। उसने कहा मैंने हजरत उमर को थोड़ी देर पहले इस तरफ जाते हुए देखा था। लोगों ने कहा ये कोई नया है, अजनबी ये आया है, इसको रास्ता बता दो, ये हजरत उमर से मिलने आया है, तुमने देखा है तो तुम बता दो। ये सफीर जो होते हैं ना, ये बड़े चालाक होते हैं, नोट करते हैं आपकी कमजोरियां खूबियां, किस तरह आपसे सलूक करना है, कैसा मामला रखना है। औरतें मिजाज की जैसे होती हैं आप जानते हैं, वो शिकायत करने में हाल बताने में। उसने कहा मैं ज़रा टटोलूँ। उसने पूछा उमर के बारे में क्या कहती हो, तुम्हारी क्या राय है? हमारे यहाँ कोई पूछ ले तो हम जिस तरह बताते हैं जो हाल होता है। उस औरत ने जो जुमला कहा वो तारीखी जुमला बन गया। वो आदमी पूछ रहा है उमर के बारे में क्या कहती हो, क्या राय है, तो वो कहती है ला यखदा वला युखदा, सिर्फ इतना ही कहा। वो सुन के सन्नाटे में आ गया। क्या मतलब? ना उमर धोखा देता है ना धोखा खाता है, ना वो धोखा देता है ना धोखा दिया जा सकता है। उसकी आगे हिम्मत नहीं हुई कोई और सवाल करने की। बस्ती से आगे खुला मैदान, एक दरख्त के नीचे हजरत उमर पत्थर को तकिया बना के सो रहे हैं। वो देखो वो हजरत उमर। वो फिर हैरान, ये शख्स इस तरह अकेले सो रहा है, कोई मुहाफिज नहीं, सिक्योरिटी नहीं, इसका मतलब ये कि लोग इससे बहुत खुश हैं, ये अदल करता है। करीब आया तो उस पर हैबत तारी हो गई, कांपने लग गया। हजरत उमर सो रहे थे, वो कांपने लग गया, लरजने लग गया। हजरत उमर की आंख खोली, देखा एक अजनबी शख्स कांप रहा है। क्या हो गया, क्यों घबरा रहे हो? पर मैं करीब आओ, डरो नहीं, मैं उस माँ का बेटा हूं जो सूखे टुकड़े खाती थी। वो करीब आया, आपने उसे तसल्ली दी, जरा उसको हौसला हुआ। उसने कहा जी आप सो रहे थे, मुझ पे ये लर्जा तारी हो गया, ये क्या मामला? फरमाया ये हक का रोब है, ये हक का रोब है। उसने कहा हक क्या होता है? आपने उसको समझाया, बातें सुनाई। उसने कहा जी सफारती ताल्लुक बाद में कायम होगा, इस्लामी ताल्लुक पहले, मैं कलिमा पढ़ के मुसलमान होना चाहता हूँ।
वो मुसलमान हो गया, उसने पैगाम भेज दिया हुकूमत को, किसी और को भेज दो, मैं इनका गुलाम हो गया हूं। ये शान थी, अंदाजा करें, ये शान है खिदमतगारों की, सरदार का आलम क्या हो। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने जब दुनिया से पर्दा फरमाया, इस्लामी हकूमत का रकबा 9,27,000 मुरब्बा मील था, स्क्वायर माइल। हजरत अबू बकर ने 2.25 साल खिलाफत के फराइज अंजाम दिए, कितने फितने, कितनी तकलीफें, उसके बावजूद 3.25 लाख मुरब्बा मील का इजाफा किया हजरत अबू बकर ने। कितना हो गया? 12,02,164 मुरब्बा मील। हजरत उमर ने अपने 10 साल में 13,09,501 मुरब्बा मील का इजाफा किया। हजरत उमर जब गए तो 25,11,665 मुरब्बा मील इस्लामी सल्तनत फैल चुकी थी। खाला जी का बाड़ा नहीं है मुल्क फतह करना, आपने एक कश्मीर लेना था, लेते लेते आधा पाकिस्तान दे बैठे, बाकी की खैर मना रहे हैं। 44 मुल्क फतह किए हजरत उमर, रातों को गश्त करते थे लोग आराम से सो सकें, आज हमें जागना पड़ता है ताकि बादशाह सो सके। ये पूरा तकसीम किया आपके अहदे खिलाफत पर, तो रोज का 351 मुरब्बा मील बनता। निज़ाम औकाफ की असास बुनियाद रखी, डाक का महकमा कायम किया, ज़मीन की पैमाइश कायम की, पक्के मकानात, ज़मीन की पैमाइश, फातह बैतुल मक़दस, और इसके अलावा ये जितने निज़ाम हकूमत हैं, पुलिस का महकमा दूसरा, ये सब हज़रत उमर ने दिए, आज दुनिया में राइज है। यूरोप से पूछो जाके, वो कहते हैं ये हमने तुमसे लिए, आप भूल गए हैं, उन्होंने आपसे ले लिए। ये फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला, एक और बात मसला बताता हूँ, समझदार लोग याद रखें, हजरत उमर ने किसी गैर सहाबी को कभी सहाबी पर अमीर नहीं बनाया। हजरत उमर ने किसी ऐसे शख्स को सहाबी पर अमीर नहीं बनाया जो सहाबी नहीं, सहाबी को ही सहाबी पर अमीर बनाया। ये हैकल ने अपनी किताब में लिखा, वहाँ से मैंने ये हवाला नोट किया। ये क्यों बता रहा हूँ कि जिन लोगों ने सहाबा को छोड़कर दूसरों को अमीर बनाया, उनके हवाले से आपको पता लग जाए। ये दूसरा मसला ये करना है, एक होती है कुल्ली फजीलत, एक होती है जुजी फजीलत। कुल्ली और जुजी फजीलत, जुजी कुल्ली के मनाफी नहीं, किसी को एक चीज़ में कमाल, किसी को हर चीज़ में कमाल। सहाबा में हज़रत अबू बकर को कुल्ली फजीलत हासिल है, मगर जुजी फजीलतें, हज़रत उमर की कुछ फजीलतें, हज़रत अली की कुछ फजीलतें। तो मैं मसला ये भी आपको बता दिया, बाज़ असहाब में जुजी फजीलत है हज़रत अबू बकर पर भी, लेकिन हज़रत अबू बकर को कुल्ली फजीलत हासिल है। नबी पर किसी को जुजी फजीलत भी हासिल नहीं, सुन लें, नबी पर किसी को जुजवी फजीलत भी हासिल नहीं। अगर कोई मूसा और खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान करे तो वो माल फारिक है, मैं इस वक्त उसकी तफसील में नहीं जा रहा, सिर्फ इशारा किया है, तो जो गलत इस्तेदलाल करते हैं उनकी बात गलत है। हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो, उनके बारे में बात की जाती है, हज़रत उमर वो हस्ती हैं, नबी पाक ने फरमाया
इस्लाम उमर की मौत पर रोएगा, इस्लाम उमर की मौत पर रोएगा। जिस दिन हजरत उमर फारूक शहीद हुए उस दिन से इस्लाम को जो पहले गलबा था वो वाला गलबा नहीं रहा। मस्जिद में तशरीफ लाए नमाज के लिए, अबू लुलू फैरूज मजूसी था पारसी, उसने खंजर से अचानक आप पर हमला किया, उसने आपके पेट पर वार किया, रगें कट गईं। हजरत उमर फारूक ने उस हालत में नमाज पढ़ा रहे थे, हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ आगे हो गए, नमाज पूरी की, नमाज के बाद देखा हजरत उमर को दूध पिलाया तो वो रगों से निकल गया। उस ज़माने में ये इतनी सहूलतें नहीं थी। आप दो रोज़ तीन रोज़ तीसरे रोज़ शहीद हो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। वो फारूक आज़म जिस पर आलम इस्लाम फ़ख्र करता है। आज भी एक शख्स ने हज़रत फारूक आज़म के हालात पढ़े, गैर मुस्लिम ने, उसने कहा अगर मुसलमानों में एक उम्र और हो जाता पूरी दुनिया पर इस्लाम की हकूमत होती। जो बात करनी है वो ये बताएं कि हज़रत उमर को ये शान कैसे मिली। नबी की ग़ुलामी से, नबी की। पहला खुतबा देते हैं तो क्या कहते हैं, कुन तो अब्दुहू व खादिमुहू। मैं नबी पाक का अब्द भी था खादिम भी था। अब्द बमाना ग़ुलाम, हज़रत उमर खुद कह रहे हैं। प्यार कितना है, उमरा करने जा रहे हैं, हुज़ूर ने फरमाया ए भाई दुआओं में हमें भी याद रखना, अपनी दुआओं में हमें ना बुलाना। हुज़ूर ने भाई कह के पुकारा, इस पर नाज करते थे कि नबी ने मुझे भाई कहा। मगर क्या उसके बाद हज़रत उमर ने नबी पाक को भाईजान कहना शुरू कर दिया? ऊंची सोचे, आज जो लोग नबी की बराबरी करते हैं उनको सोचना चाहिए। लोगों ने किताबों में लिखा कि नबी को बड़ा भाई समझो, माज़ल्ला। कुरान कहता है नबी की बीवियां मोमिनों की माएँ, तो नबी रूहानी बाप हैं, ये कहते हैं भाई समझो। बस फ़र्क इतना है, उन पर वही आती थी, हम पर वही नहीं आती। बताएं ऐसा कहने वाले क्या मुसलमान हैं? जो नबी का अदब ना करे वो मुसलमान नहीं। सैयदना फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो शहीद हो गए। यकम मुहर्रम आपकी नमाज जनाजा अदा की गई। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका, उनके पास आपने अपने बेटे को भेजा। जब वार लग गया कि इजाज़त दें तो हुजूर के हुजरे में जो जगह है मैं वहाँ दफन हो जाऊँ, तो हज़रत आयशा ने फरमाया वो जगह मैंने अपने लिए रखी हुई थी मगर मैं उमर को देती हूँ। आज भी नबी पाक के साथ आराम कर रहे, नबी पाक के पहलू में आराम कर रहे हैं। सैयदना फारूक आज़म, तेरे दम से गुलशन इस्लाम में आई बहार, हो गए दश्तो जबल अनवारे हक से खुल्दजार। गर जनाबे मुस्तफ़ा होते ना खत्मुल मुरसली, बाद उनके तू नबी होता बअंदाज़े यकीन। नाम तेरा ऐ दुआए मुस्तफ़ा ताबिंदा है, क़ुर्ब सिद्दीक़ो नबी में जिंदा ओ पाइंदा है। अल्लाह ताला उन पर करोड़ों रहमतें फरमाए, इस्लाम की तारीख उनसे रोशन है। अल्लाह ताला आलम इस्लाम को फिर उनका कोई जानशीन अता फरमाए।
वो सूखे टुकड़े खाने वाले। देखें हुकूमत जमहूरियत की बात करते हैं, हजरत उमर ने कहा लोगों ने मेहर ज्यादा बांधना शुरू कर दिया है। ज्यादा मेहर ना बांधो। एक औरत उठ के कहती है उमर नबी ने मना नहीं किया, तू क्यों मना कर रहा है, तू क्यों मना कर रहा है। हजरत उमर कहते हैं तूने सच कहा, मुझसे खता हुई, जितना चाहो बांधो, जब नबी ने नहीं मना किया तो मैं भी मना कर सकता। अंदाजा करें, हसनैन करीमैन से कितनी मोहब्बत आप सुनते रहते हैं। हजरत उमर अपने बाल पकड़ के फरमाते हैं ये बाल किसने उगाए हैं, हजरत इमाम हुसैन से कहते तुमसे मिली है इज्जत। आज लोगों ने फितने करने शुरू कर दिए। मैंने दो चार बातें करनी है, आपका टाइम ले रहा हूं, सुने। नवासा रसूल सैयदना इमाम हुसैन फखरे कौनैन रदी अल्लाह ताला नबी पाक ने उनको अपना बेटा फरमाया। क्या फरमाया? अपना फूल फरमाया, अपनी नस्ल की असल बताया। सिबतुम मिनल असबात, हजरत सैयदा फातिमा जारा से नसब नबी की तरफ, ये हजरत फातिमा के बेटे हैं तो ये नबी के बेटे कहलाए। हुजूर की औलाद हसनैन करीमैन से चली। हम सहाबा का भी अदब करते हैं, अहले बैत का भी अदब करते हैं। हमारे नज़दीक सहाबा और अहले बैत में किसी की गुस्ताखी की कोई गुंजाइश, ऊंची कह दीजिए, कोई अगर गुस्ताखी करे तो वो अहले सुन्नत में से। जिक्र अहले बैत करना, आजकल लोग कहते हैं जी शिया होने की निशानी है, राफजी होने की निशानी है। जो लोग ऐसा कहते हैं मैं उनसे पूछना चाहता हूं तुमने ये दलील कहां से निकाली? हुजूर तो फरमाते हैं जो मुझसे मोहब्बत रखता है वो इनसे मोहब्बत रखता है। उनकी मोहब्बत नबी की मोहब्बत, नबी की मोहब्बत अल्लाह की मोहब्बत। तुम अहले बैत के जिक्र को शिया होना क्यों बता रहे हो? शिये तो कभी भी अच्छा जिक्र या सही जिक्र नहीं करते, आले बैत का सही जिक्र करते हैं तो आले सुन्नत करते हैं। हमें जितना मौला अली से, हसनैन करीमैन से, आले रसूल से, नबी की निस्बतों से प्यार है वो तो जानते नहीं, पहली बात। दूसरी बात ये, इमाम शाफेई, चार इमामों में से एक इमाम, वो फरमाते हैं ए नबी के अहले बैत तुम्हारी शान के लिए इतनी बात काफ़ी है जो अल्लाह ने कुरान में नाजिल फरमाई है कि जो तुम पर दुरूद नहीं भेजता उसकी नमाज ही नहीं होती है। तुम्हारी शान तो अल्लाह ने कुरान में बयान फरमा दी है, और जो तुम पर दुरूद नहीं भेजता उसकी नमाज। इमाम आज़म, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल, इन चारों को आले बैत से कितनी मोहब्बत थी, वाकयात पढ़ के देखें। आज एक ग्रुप हो गया जी सहाबा का जिक्र करना है, अहले बैत का नहीं करना। एक है अहले बैत का करना है, सहाबा का नहीं करना है। ये दोनों दुरुस्त, हम सहाबा के भी और आले बैत के भी नौकर, गुलाम, फिदाई, शहदाई, हम दोनों में से किसी का दामन छोड़ सकते। एक बात हुई, ज्यादा तफसील में इस वक्त बयान नहीं कर रहा। दूसरी बात यह कि आज कुछ ही यजीद पलीद के हामी निकल आए हैं, बड़ा शोर मचाते हैं कि जी बुखारी में हदीस है यजीद जन्नती है। उनको जवाब दिए हैं हमने, उनके दांत खट्टे किए हैं, उनमें जुर्रत नहीं है सामने आने की। तुम किसी तरह भी यजीद का जन्नती होना साबित कर सकते? जो हदीस पढ़ते हैं, मैं हर साल आपको, मैंने पूरी पूरी तकरीर की हुई है, बुखारी में हदीस है
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अव्वलु जैश मिन उम्मती यगज़ूना मदीनत कैसरा मग़फूरुल लहुम, मेरी उम्मत का पहला लश्कर जो कैसर के शहर में जंग करेगा उसके लिए मग़फ़िरत है। हदीस बिल्कुल सही, बुखारी में है, दूसरी किताबों में है। क्या अल्फाज है? मेरी उम्मत का, ऊंची बोलें, ज़ोर से बोलें। नबी ने यह कैद क्यों लगाई? सिर्फ इतना क्यों नहीं फरमाया जो भी कैसर के जंग में शहर करेगा उसके लिए बख्शिश? नहीं फरमाया पहला लश्कर, क्योंकि पहले लश्कर में यजीद, नबी को खबर थी, नबी को पहले लश्कर में यजीद। और बुशारत किसके लिए? अगर इस किसी तरह तुम ज़बरदस्ती दावा करके कहना भी चाहो नबी के लिए, तो कहते हो नबी को अपने अंजाम की खबर नहीं, लेकिन यजीद से तुम्हें इतनी मोहब्बत है कि उसको जन्नत में घुसेड़ना चाहते हो, तो मैं तुमसे एक बात और कहना चाहता हूँ, वो सुनो। अगर एक शख्स कलिमा पढ़ ले तो हदीस कहती है, मन قال لا إله إلا الله دخل الجنة, जिसने कलिमा पढ़ लिया वो जन्नत में दाखिल हो गया। अब एक शख्स कलिमा पढ़ के नबी की खत्म नबूवत का मुनकर हो जाए तो क्या फिर भी जन्नती होगा? ऊंची पहली दलील आम थी, दूसरी दलील खास हो गई, खास दलील ने उसको उस आम से निकाल दिया। समझा दूं, आसान कर दूं? मैं कहूं जी मस्जिद में सिर्फ वही आए जिसने टोपी पहनी हुई है, ये आम ऐलान है। उसके बाद मैं कह दूं नहीं, मस्जिद में वो आएगा जो टोपी के साथ दाढ़ी वाला होगा, तो अब सिर्फ टोपी की शर्त बाकी रही, ख़त्म हो गई ना, अब साथ क्या आ गई? दाढ़ी की शर्त। तो पहली दलील आम, दूसरी खास। इस पलीद ने, यजीद ने वो काम किए, अगर उस हदीस से किसी तरह तुम उसको दाखिल करने की कोशिश करो तो बाद के उसके काम उसको इस्लाम से ही निकाल रहे हैं, जन्नत में कहाँ ले जा रहे हो। इस शख्स ने मदीने पर हमला करवाया, इसके लश्कर ने मस्जिद नबी में घोड़े बांधे, उन्होंने लीद पेशाब किया, 3 दिन के लिए इसने लश्कर को कह दिया मदीना तुम पर हलाल है, सैकड़ों औरतों की आबरू रेजी की इसके लश्कर ने, 10,000 से ज़्यादा बड़े छोटे लोगों को कत्ल किया, फिर इसके हुक्म से इसके लश्कर ने काबे पर हमला किया, काबे को आग लगी, उसका गिलाफ जला, उसकी छत जली, क्या ये सारे काम करने के बाद भी उसको जन्नत में दाखिल करोगे? वो पलीद है, हम उसको काफिर नहीं कहते, काफिरों से बुरा समझते हैं। और नवासा रसूल की मोहब्बत जन्नत की जमानत है, कोई शुबा नहीं। मुहर्रम के इन दिनों में कुछ लोग सोशल मीडिया पे बकवास कर रहे हैं, बेलगाम है वो जानवर की तरह, तरह तरह की बातें। आपने किसी गलत को ना सुनना है, ना किसी के प्रोपेगेंडे का शिकार होना है। हमने सहाबा का दामन भी नहीं छोड़ना, अहले बैत का दामन भी नहीं। मैं हर साल मुहर्रम के बयान करता हूँ, जुम्मे में ये सारी तकरीर, लेकिन मुझे जाना पड़ गया है सफ़र पर, इसलिए मैंने आज ये टाइम लेके कुछ बातें आपको बताई हैं। यहाँ बयान होंगे, सारा कुछ होगा, लेकिन मैं चूंकि जा रहा हूँ तो मैंने कहा कि उस मौके पर बड़ी रात में मैं यहाँ नहीं होऊंगा, तो आपको ये बातें सुना दूँ। मेरे दोस्तों वाले साहब क़िबला का बयान वो मौजूद है, मेरी तकरीरें मौजूद हैं, शाम करबला किताब मौजूद है। एक लोग कहते हैं जी मौलाना उकाड़वी साहब करबला इस तरह बयान करते हैं जैसे देख रहे हों, ऐसा किसी और ने बयान नहीं किया, वो ऐसे बयान कर रहे हैं जैसे देख रहे हों। उन्होंने जो बयान किया वो सारा लिख भी दिया है, ताकि ये ना समझो खुद से बयान किया है, कहाँ कहाँ कौन सा वाक्या लिखा, पूरी किताब शामे करबला लिख दी है, सबूत दे दिया है, अब एतराज़ कर सकते, सारे वाक़यात मौजूद हैं। तो आप वो किताब पढ़ें, इन दिनों में नेकी करें। 7 मुहर्रम को कुछ लोग मेहंदी के नाम पर जमा हो जाते हैं, हज़रत कासिम की मेहंदी, वो मेहंदियों का टाइम था, मजाक उड़ाते हो इस तरह करके। इसी तरह कुछ लोग ढोल बाजे लेकर ताजिए लेके निकलते हैं, आपने इनमें से कोई काम नहीं।
कोई काम, इन 10 दिनों में काले कपड़े नहीं पहनने, अपनी औरतों को जुलूस देखने, ताजिए देखने भेजना, घर में कुरान खानी करो, लहीम पकाओ जिसको आप हलीम कहते हो, लहीम पकाओ, शरबत पिलाओ लोगों को, जो भी नेकी हो सकती है करो, कुरान खानी करो, 10 तारीख का रोज़ा, 9-10 का या 10-11 का रोज़ा रखो, वो पूरे साल के रोज़ों का सवाब मिलता है। अल्लाह ताला हम सबको नेकी की तौफीक अता फरमाए। इस मौके पर आप सबसे कहूँगा, हो सके तो शुहदाए करबला की तरफ से, नेकों की तरफ से मस्जिद में जो हिस्सा डाल सको उनके ईसाले सवाब के लिए। ये मौके होते हैं तो ख़ास तौर पर आपसे अपील करता हूँ, क्योंकि अगले जुम्मे में अगर मैं नहीं हुआ तो वो बड़ी रात होगी उसी दिन, जो लोग आज दे सकें आज दे दें, जो बाद में। ये अब्दुल गफ्फार दाऊद साहब सबसे पहले उठते हैं, इन्होंने 5,000 रुपया दिया, अल्लाह कबूल फरमाए। तो जल्दी जल्दी जो लोग दे सकें ज़रूर जमा कराएँ उन शुहदाए करबला की तरफ से। उस दिन आप लोग अपने तौर पर जो भी ईसाले सवाब कर सको ज़रूर कर लेना, अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। मैं भी अपना हिस्सा डाल दूं, जो और भी डालना चाहेंगे, ये मेरी तरफ से भी अपने वालदैन के तरफ से पेश कर रहा हूँ। 9 तारीख हज़रत सैयदना दाता गंज बख्श के उर्स की तारीख है। अशूरा की वजह से उनका उर्स सफ़र में 18, 19, 20 चेलम के हिसाब से मनाया जाता है। 9 तारीख को उनके मज़ार को गुस्ल दिया जाएगा। इसी तरह मैंने जिन बुज़ुर्गों के उर्स मनाए जाते हैं उनकी तफसील बताई, अल्लाह उन सब के दराजात बुलंद फरमाए। ये मेरे अजीज़ों में एक बच्ची है, उसको डॉक्टरों ने कैंसर बता दिया है, जवान बच्ची है अभी, अल्लाह ताला उसको सेहत अता फरमाए। ये उसने 50,000 रुपया मस्जिद के लिए भेजा है, माशाल्लाह। ये मेरे भाई हैं शेख मोहम्मद इकबाल साहब, साहिवाल से आए, शायद पहली बार जुमा पढ़ा है यहाँ, माशाल्लाह। कितने हैं ये? 50,000 रुपया ये दे रहे हैं, माशाल्लाह, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। तो ये उस बच्ची की तरफ से 50,000 आए हैं। दुआ करो अल्लाह ताला बीमार करबला सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन के सदक़े उसको सेहत अता फरमा दे। नवीद मिर्ज़ा